अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज आपको बेसन फिट कैसे किया जाता है बताऊंगा। ये बेसन मिक्सर है। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। और ये कैसे लगाते हैं ये देखते हैं। ये आपने ऐसे लगाना है और इसके नीचे आपने रबड़ लगा देनी है। फिर आपने इसके ऊपर इसका कावला जो होता है, बोल्ट होता है, वो लगा देना है। ये जो रबड़ है आप ऊपर भी लगा सकते हैं, नीचे भी लगा सकते हैं, जिधर चाहे आपकी मर्ज़ी। और ये जो आपको दो सुराख दिखाई दे रहे हैं, इसमें से रबड़ कनेक्शन आपका लगेगा, जिनमें से आए ठंडा पानी और गर्म पानी आता है। ये देखें, आपके सामने मैं लगा रहा हूँ। इसमें राइट साइड पे जो होता है वो ठंडे पानी का होता है, और जो लेफ़्ट साइड पे होता है वो गर्म पानी का पाइप होता है। ये गर्म पानी का पाइप मैंने लगा दिया है। बेसन जो के साइड पे पड़ा है, इसीलिए लेफ़्ट राइट और राइट लेफ़्ट दिखाई दे रहा है। ये अब दूसरा पाइप लगने जा रहा है। ये दोस्तों मैं आपको वैसे दिखा रहा हूँ कि ऐसे आपने कनेक्शन करना है। आपने इन पाइपों के आगे आपने टिफिन टेप लगा लेनी है और उसके बाद आपने इनको लगाना है ताकि यहाँ से लीक ना हो। ये जो है ये गीज़र के पॉइंट हैं, यहाँ से गर्म पानी बेसन के अंदर आना है। ये बेसन की ऊपर एल्बो वाली टूटी है। यहाँ पे बेसन लगना है। तो दोस्तों हमारी वीडियो देखने का शुक्रिया। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें।